नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। दोस्तों हम बात करेंगे आप कैसे क्रिप्टो करेंसी में फ्री में माइनिंग कर सकते हैं। आपको बताएंगे इसका पूरा प्रोसेस। दोस्तों इस प्लेटफॉर्म का नाम है कफिंग कैट। आप यहां पर फ्री में माइनिंग कर सकते हैं। जी हां, काइट माइन इनका वेबसाइट और ऐप दोनों हैं। आप जहां चाहे जो आपको अच्छा लगता है वहां से आप ज्वाइनिंग कर सकते हैं। और इसके साथ ही आपको इसका लिंक भी मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, आप वहां से भी ज्वाइनिंग कर सकते हैं अगर करना चाहते हैं। तो चलिए हम अपने ब्राउज़र में जाते हैं और आपको इसका पूरा प्रोसेस बताते हैं। दोस्तों जहां क्राइम ब्राउज़र में आने के बाद आप काइट माइन सर्च करेंगे तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। ये देखिए, जहाँ पे दोस्तों आपको बता रहा है, ये देखिए जहाँ पे लिखा है साइन अप। अब जैसे ही आप साइन अप कर लोगे तो आपको यहाँ पे फ्री माइनर मिल जाएगा, आपकी फ्री माइनिंग शुरू हो जाएगी। और जैसे ही आप रजिस्ट्रेशन कर लोगे उसके बाद आपको जहाँ पर ये देखिए 0.004 CCT कॉइन मिलेंगे दोस्तों। आपको यहाँ पर आपको ये फ्री माइनिंग में हर रोज़ दोस्तों CCT कॉइन मिलते रहेंगे जैसे ही आपका फ्री माइनर लग जाएगा। तो दोस्तों जहाँ आप अपने फ्रेंड को इनवाइट करके भी और ज़्यादा कॉइन कमा सकते हैं अगर आप अपने फ्रेंड को इनवाइट करते हैं। और यदि आप परचेज करवाते हैं तो आप जहाँ पर ये देखिए 10.82% आपको जहाँ पर और ज़्यादा इनकम मिलेगी इन कॉइन की। दोस्तों आप इस तरह से आप यहाँ से और कॉइन अर्न कर सकते हैं। तो दोस्तों अब आप यहाँ रजिस्टर पे क्लिक करोगे तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा जहाँ पे आपको अपनी ईमेल दे देनी है और 2 बार पासवर्ड लगाना है, सेम पासवर्ड लगाना है। तो चलिए मैं आपको जहाँ पर पूरी डिटेल दे देता हूँ। जहाँ भी ईमेल डालने के बाद नीचे पासवर्ड लगा देना है और फिर से पासवर्ड वही लगाना है। और अब जहाँ आई एम ह्यूमन जहाँ पे क्लिक कर देना है। तो इसके बाद आपके सामने ये देखिए इस तरह का ऑप्शन आ जाएगा। तो मैं जहाँ पे डिसलेक्ट कर देता हूँ और अब यहाँ आई एग्री इस पे क्लिक कर देता हूँ। तो अब आपको जहाँ साइन अप पे क्लिक कर देना है। तो देखिए दोस्तों अब आपका फ्री माइनिंग शुरू हो गया है। और अब आपको यहाँ नेक्स्ट पे क्लिक करना है, फिर भी नेक्स्ट क्लिक करना है। आपको यहाँ नेक्स्ट पे क्लिक करते जाना है दोस्तों। अपने से आ गया है, फिर इस पे क्लिक करेंगे तो ये देखिए दोस्तों यहाँ पे आपका फ्री माइनिंग शुरू हो गया है। ये देखिए यहाँ पे आप देख सकते हो CCT कॉइन माइनिंग शुरू हो गई है मेरी यहाँ पे। तो यहाँ ये देखिए आपको जो भी कॉइन मिलेंगे आपके बैलेंस में, जहाँ CCT बैलेंस जहाँ पे आते जाएंगे दोस्तों। और आप ये कॉइन कैसे ले सकते हैं दोस्तों, जहाँ ये जो आ रहा है इनबॉक्स में आपको फ्री माइनिंग के कॉइन मिल रहे हैं। आप जैसे ही किसी कॉइन पे आप क्लिक करोगे तो आपका ये आपके बैलेंस में आ जाएंगे। जैसे ये देखिए फर्स्ट वाले पे मैं क्लिक कर देता हूँ यहाँ पे। तो ये देखिए अभी मुझे इतने कॉइन यहाँ पे मेरे बैलेंस में आ गए हैं। ऐसे ही आपको यहाँ पे कॉइन इकट्ठे करने हैं और आपको उन पे क्लिक करते जाना है और ये सभी कॉइन आपके बैलेंस में आ जाएंगे CCT कॉइन। तो अभी और कॉइन पे क्लिक नहीं करूँगा और बॉक्स पे, क्योंकि दोस्तों अभी ये और बढ़ जाएंगे तब मैं क्लिक करूँगा। आप चाहें तो 24 घंटे बाद या एक दिन में शाम सुबह कभी भी इन सब कॉइन को इस तरह से आप इनका क्लेम ले सकते हैं इन कॉइन का जहाँ से। तो इस तरह दोस्तों आप जहाँ से CCT कॉइन ले सकते हैं क्लेम में। तो दोस्तों अब आपने जहाँ पे जाना है कैसे आप अपना अकाउंट बना सकते हैं जहाँ पे, और कैसे इन कॉइन को क्लेम में ले सकते हैं। और हम आपको यहाँ पे बैलेंस के साथ विड्रॉल इन सब के बारे में बताएंगे, आप कैसे इसका विड्रॉल भी ले सकते हैं दोस्तों। अब हम जहाँ ये जो 3 लाइन है जहाँ पे क्लिक करते हैं तो अब जहाँ ये देखिए दोस्तों जहाँ पे आपको सारी डिटेल दी गई है। तो आप यहाँ शॉप पे अगर क्लिक करते हो दोस्तों तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा दोस्तों। ये देखिए जहाँ पे अगर आप इन्वेस्ट करते हैं
तो आपको और ज़्यादा माइनिंग मिल जाएगी। जहाँ पे यदि आप जहाँ पे किसी भी ऑफ़र को आप जहाँ पे बाय करते हो, इन सब की डिटेल दी गई है और इसके साथ आपको माइनर भी मिलेगा दोस्तों। जितने ज़्यादा आप बाय करोगे उतने ज़्यादा आपको यहाँ पर माइनर मिलते रहेंगे। तो इस तरह आप यहाँ से बाय करके भी अपनी माइनिंग में और ज़्यादा बढ़ावा कर सकते हो। ये आप पर डिपेंड करता है कि आप जहाँ पर फ्री वाली माइनिंग ही चाहते हो या फिर जहाँ पे और कुछ बाय करके अपनी इनकम ज़्यादा जनरेट करने चाहते हो आप जहाँ से। तो जहाँ पे कोई बंदिश नहीं है, यदि आप चाहते हो आप फ्री वाली माइनिंग ही करना चाहते हो तो आप फ्री वाली भी कर सकते हैं। लेकिन अगर आप जहाँ पे कुछ बाय करते हो तो आपको और ज़्यादा यहाँ पे माइनिंग में आप इनकम मिलेगी आपको। जहाँ दोस्तों हम जहाँ शॉप के ऊपर इन्वेस्ट्री पे क्लिक करते हैं तो आपको हम जहाँ पे भी बताते हैं। जहाँ पे दोस्तों ये देखिए, जहाँ पे जो रूम है, ये आपको जहाँ से आपको पूरी डिटेल मिलेगी। जहाँ पे ये जो पहले वाला है ये आपके फ्री माइनर का है, जो आपका फ्री माइनर लग चुका है जहाँ पे। तो ये देखिए नीचे आप जहाँ से उनकी डिटेल भी चेक कर पाओगे। जैसे ही आप क्लिक करोगे इस पर, ये देखिए तो ये आपके फ्री माइनर का है। और आप ये जो रूम जहाँ है ये अभी खाली हैं दोस्तों। ये अगर आप शॉप पे जाके कुछ बाय करोगे तो इन सब पे भी आपको माइनर लग जाएंगे आपके, और आपकी इनकम ज़्यादा जनरेट होने लगेगी यहाँ से। तो इस तरह आप और अपनी इनकम में बढ़ावा कर सकते हो यदि आप करना चाहते हो। तो दोस्तों देखना आपने है, यदि आप इनकम और ज़्यादा लेना चाहते हो तो यहाँ से ले सकते हो कुछ भी बाय करके शॉप में आके। तो अब हम बात करते हैं दोस्तों विड्रॉल की। आप जहाँ से इसका विड्रॉल कैसे ले पाओगे। आपने फ्री माइनिंग तो लगा दी है, या फिर आप अगर ज़्यादा इनकम जनरेट करना चाहते हो, जहाँ पे कुछ परचेज करवाते हो या करते हो, तो आप उससे भी अपनी माइनिंग में ज़्यादा इनकम ले सकते हैं। लेकिन आप इसका विड्रॉल कैसे ले पाओगे, हम जहाँ पर ये बात करते हैं दोस्तों। इसके विड्रॉल के लिए दोस्तों आपको यहाँ अपने जहाँ वैलेट पे क्लिक करना है। जैसे ही आप वैलेट पे क्लिक करोगे, माई वैलेट पे आ जाना है आपको, और इसके बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। आपको यहाँ करना क्या है, सबसे पहले आपको यहाँ पे कन्वर्ट करना है दोस्तों। जो जो यहाँ पे आ गया है CCT का फिंकैट, यहाँ कन्वर्ट पे आपको क्लिक करना है और आपको इसे CCT कॉइन को BTC में कन्वर्ट कर लेना है दोस्तों। अभी मेरे पास जहाँ कॉइन कम है इसीलिए मैं कन्वर्ट नहीं कर सकता जहाँ से। लेकिन जैसे ही आपके कुछ कॉइन हो जाएंगे जहाँ पे आप जहाँ कन्वर्ट कर पाओगे, जहाँ से बहुत आसानी से आप इसे अपने BTC में कन्वर्ट कर सकते हो। और ये जहाँ पे एक CCT कॉइन का आपको रेट भी दिखा रहा है, कैश आपको कितना मिलेगा BTC में। तो इस तरह से आप इसे BTC में कन्वर्ट कर लोगे। इसके बाद आपको यहाँ विड्रॉल पे आ जाना है दोस्तों। अभी मेरे पास BTC है नहीं, मैंने कन्वर्ट नहीं किया है। लेकिन जैसे ही आप BTC में कन्वर्ट कर लोगे, आपको यहाँ ये जो लिखा है CCT, जहाँ पे आपने BTC सेलेक्ट कर लेना होगा। और उसके बाद जहाँ आपको आप जहाँ भी इसका विड्रॉल लेना चाहते हैं उसका आपको एड्रेस डाल देना है और नीचे अपना पासवर्ड लगा देना है, और जहाँ कन्फर्म ट्रांजैक्शन पे आपको क्लिक कर देना है। दोस्तों विड्रॉल लेने के लिए आप जहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा कॉइन इकट्ठे कीजिए। पहले आपको उसकी फ़ीस भी देनी पड़ेगी। जैसे ही आप उसका विड्रॉल लेना चाहते हैं, आप किसी भी एक्सचेंज में उसका विड्रॉल ले सकते हैं, जहाँ से कफिनकैट से यदि आप विड्रॉल लेना चाहते हैं। तो मैं आपको यहाँ पर सबसे पहले यही कहना चाहूँगा कि आप जहाँ ज़्यादा से ज़्यादा कॉइन इकट्ठे कीजिए 1-2 महीना, उसके बाद ही आप अपना विड्रॉल लीजिएगा दोस्तों जहाँ से। तो दोस्तों इस तरह आप काइट माइन में फ्री में माइनिंग कर सकते हैं, यदि आप फ्री में ही माइनिंग करना चाहते हैं, आप कोई पैसा नहीं लगाना चाहते। और जहाँ पर दोस्तों आप रेफ़र करके अपने दोस्तों को इनवाइट करके भी अपनी इनकम जनरेट कर सकते हैं यदि आप करना चाहते हैं। और ये आप पर डिपेंड करता है। और आपको जहाँ पर ये देखिए बोनस भी मिलेंगे। जैसे ही आप जहाँ से कुछ बाय करोगे या फिर अपने फ्रेंड को इनवाइट करोगे तो आपको जहाँ पे बोनस मिलने शुरू हो जाएंगे दोस्तों। इस तरह से आप जहाँ पे इनकम जनरेट कर सकते हैं। और ये इसका चार्ट भी है दोस्तों,
इस तरह आप जहाँ पर इसकी सारी डिटेल देख सकते हैं दोस्तों कफिंग कैट की। तो दोस्तों मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।